आपने भी सोशल मीडिया पे ये वीडियो तो जरूर देखा होगा। इसमें दरअसल हुआ ये रहता है कि एक 14 साल के लड़के को एक घरेलू डॉग काट लेता है, लेकिन वो अपने घर वालों को नहीं बताता डर की वजह से। लेकिन जब वो बताता है तब रेबिस उसके पूरे बॉडी में फैल चुका था और उसकी वजह से बच्चे की मौत हो जाती है। देखो, अगर आप भी कोई जानवर पालते हो या डॉग पालते हो और आपकी लापरवाही की वजह से वो किसी को काट लेता है या हार्म पहुंचाता है, तो आईपीसी का सेक्शन 289 आप पे लागू हो जाएगा। और इसके अलावा आईपीसी सेक्शन 304A भी लागू हो जाएगा, जो कहता है कि लापरवाही की वजह से किसी की मौत हो जाए तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप कोई जानवर पालते हो, कोई भी एनिमल पालते हो, तो प्लीज टेक ड्यू केयर।